और जो है लंच भी तो है तैयार हो गया। लंच टाइम ये बनी है दाल और ये चावल और ये सलाद। इसमें है सलाद में खीरा और प्याज और ये जो है पुदीने की चटनी। आओ भाई लोग आप भी खाना खाने तो कर रहे हैं लंच। टाइम हो गया 2 बजने वाले हैं। आप लोग भी आओ और दिन का भोजन खा जाओ। कि जी राम राम। ठीक है।